देखिए बताइए। मजा आ रहा है। मजा आ रहा है। क्या कहा सा बच्चा है ये? अभी हम इससे पूछते हैं इस नेशनल पार्क में क्या क्या चीज देखे हो। और देखिए तो 500 एकड़ में करीब फैला हुआ ये पार्क है। और वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों कैसे हो? आज हम लोग तैयार हैं हमारे टीम के साथ, सभी लोग हैं मौजूद और हम आज जा रहे हैं एक नेशनल पार्क में। आपको दिखाएंगे, वीडियो में बने रहिए। आज बहुत ही मजा आने वाला है। तमाम सारे लोग हैं। चले दोस्तों। बिल्कुल हमारे सभी मेंबर लोग हैं। गाड़ी ड्राइवर गाड़ी निकालो। आज हम लोग गाड़ी से जा रहे हैं दोस्तों। आप लोग बने रहिए, देखिए बहुत मजा आने वाला। बैठ लीजिए दोस्तों, सभी लोग बैठो फटाफट। जा रहे हैं दोस्तों और मजा आएगा, बहुत बढ़िया दोस्तों। वीडियो में बने रहिए, बहुत इंटरेस्टेड होगा दोस्तों। ड्राइवर साहब का थोड़ा सा इंटरव्यू ले लेते हैं। कैसा है ड्राइवर साहब पार्क? बच्चे लोग वीडियो बना ले, थोड़ा बच्चे लोग को फ्रेंड्स लोग आ रहे हैं। इधर हमारे फ्रेंड लोग, सब्सक्राइबर लोग हैं दोस्तों। उधर कैमरामैन जरा उधर दिखाइए। Bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there damn, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. देखिए सभी लोग बच्चे हैं दोस्तों। हम लोग अभी देखिए जा रहे हैं ये, और बच्चे सभी लोग घूम रहे हैं, खूब मजा कर रहे हैं। कैसे दोस्तों? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेशनल पार्क में दोस्तों हम लोग हैं अभी और चल रहे हैं। देखिए ये सब हरियाली बहुत बढ़िया है दोस्तों। दोस्तों हम लोग यहीं पहुंच चुके हैं अभी देखिए, और अभी बहुत मजा आ रहा है। और ये देखिए छोटा सा बच्चा है हमारे साथ है, और इससे थोड़ा सा नाम पूछते हैं। पहले बाबू नाम बताओ। साकिब भाई से अभी हम पूछते हैं कैसा, क्या मजा आ रहा है कि नहीं इधर? देखिए बताइए। मजा आ रहा है। मजा आ रहा है। क्या कहा सा बच्चा ये? अभी हम इससे पूछते हैं इस नेशनल पार्क में क्या क्या चीज देखे हो। और देखिए अभी बताता है प्यारा सा बच्चा। बताइए बाबू नाम क्या है? जिशान भाई से पूछते हैं अभी। बताइए बाबू क्या क्या चीज यहाँ देखने को मिला आपको? यहाँ एलिफेंट मिला है, चीता मिला है, शेर मिला है, हॉर्स मिला है। अभी खुश हो कि नहीं बताओ? ये खुश है। छोटा सा बच्चा है, बहुत खुश है। यहाँ नेशनल पार्क में घूमा, बहुत एंजॉय लिया। और छोटा सा बच्चा ये भी है, नन्हा सा, ये भी घूमा है। देखिए छोटे छोटे बच्चे सभी लोग साथ आए थे और घूमे। ये हमारे सभी मेंबर है टीम के। और नेशनल पार्क के बारे में हिस्ट्री बता दे। ये दोस्तों 500 एकड़ में करीब फैला हुआ ये पार्क है। और